सो हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल टिप टैप बाय सना एंड ये है मेरा फर्स्ट वीडियो ऑफ दिस चैनल। तो माय नेम इज़ सना मोहराना एंड माय हॉबी इज़ डांसिंग। तो चलो तो मैं इस पैकेट को अनबॉक्स करने वाली हूँ जो कि मुझे मेरी फ्रेंड ने दिया था। तो चलो इसको अनबॉक्स करते हैं, लेकिन इससे पहले लाइक शेयर सब्सक्राइब एंड ऑल्सो क्लिक नोटिफिकेशन बेल, ताकि अगर आपको नोटिफिकेशन आ जाए अगर मैंने कुछ न्यू वीडियो भेजा तो। सो इसी के साथ लेट्स गेट स्टार्टेड। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि मेरी फ्रेंड ने मुझे ये इमोजी वाला वो दिया है, जिसके लिए तो फर्स्ट हमें चाहिए होगा पेंसिल। तो चलो मैं पेंसिल निकालती हूँ और आप भी मतलब ये बहुत ही क्यूरियोसिटी क्रिएट करता है, बहुत ही मतलब वो क्रिएट करता है कि क्या हो सकता है, कैसा हो सकता है। अमेजिंग है और वंडरफुल है, मुझे भी नहीं पता सच्ची में, तो मैं भी देख रही हूँ पहली बार। सो इसी के साथ लेट्स गेट स्टार्ट। सो मैंने ले लिया है एक पेन जिससे हम टिक कर सकते हैं। तो उसके पीछे ये है, ये इससे पता नहीं क्या लिखा है, 450 रुपीज़ का था लेकिन 300। हाँ, उसने मुझसे नकली पैसे लिए थे। एनीवेज, इधर एक बॉक्स बना है जिसमें ये ऊपर वाले कॉलम में रेयर, लेजेंड एंड सिंपल लिखा है। तो जो भी हमें मिलेगा हमें उस पर टिक करना है। देन हार्ट, इस ये नीचे वाले में हार्ट, स्माइली एंड मैन, जो भी मिलेगा उस पर टिक करना है। आई विश कि मुझे रेयर या लेजेंड मिले। चलो लेट्स अनबॉक्स इट। आई एम वेरी क्यूरियस व्हाट अबाउट इट, कि इसमें क्या हो सकता है। फाड़ दिया, आपको अच्छे से देखना है क्या है इसमें, निकल जाना। ये सब डेकोरेशन की चीज़ें डाल रखी है, लेकिन आई डोंट वांट दिस। हाँ, क्लेस डाल रखे है इसमें। मेन चीज़ हमें चाहिए, तो ये रही हमारी मेन चीज़। इधर आर लिखा है, इट मीन्स इट इज़ रेयर। हट गया, लेकिन फिर भी हम रेयर में टिक कर देते हैं कैसे करके। अरे चल जा, ये सही टाइम पे चलना बंद कर देती है। अब तो मैंने क्लिक कर दिया, मतलब टिक कर दिया है रेयर पर। अब हम देखते हैं कि इसके अंदर कौन सा, क्योंकि रेयर है तो इसका मतलब ये तो नहीं कि हमें मैन मिलेगा या तो स्माइली। हाउ स्वीट इज ही, कितनी क्यूट है वो। इससे मुझे क्या दिया है, हार्ट, मतलब मुझे हार्ट मिला। सच्ची में मुझे बहुत ही अच्छा गिफ्ट लगा इन माई लाइफ। मतलब जो मेरी फ्रेंड ने दी सबसे अच्छा गिफ्ट लगा, क्योंकि उसमें क्यूरियोसिटी क्रिएट होती है, दैट इज़ वाई। एंड इसी के साथ ये वीडियो ख़त्म होता है। लाइक शेयर सब्सक्राइब एंड ऑल्सो क्लिक नोटिफिकेशन बेल, ताकि अगर मैं कोई न्यू वीडियो बनाऊँ, वन सेकेंड बोल रही हूँ, तो आपको नोटिफिकेशन आ जाए। एंड इस वीडियो का लाइक्स टारगेट है 100+ करना पड़ेगा, तो मैं फिर कराऊंगी आप मेरे घर का होम टूर, क्योंकि मेरा होम ना बहुत बड़ा है, तो मैं आपको कराऊंगी होम। तो प्लीज़ करना पड़ेगा अगर आपको होम टूर चाहिए तो, और ऐसी और वीडियोस चाहिए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब। बाय बाय।